अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जापान मशीनरी स्टोर से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त जो मशीन आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसे कहते हैं वुड चिपर मशीन। हमा किस्म लकड़ी का बुरादा बना देती है। सूखी और बेकार लकड़ियों का बुरादा बनाएं और उसको बतौर खाद ज़मीन में इस्तेमाल भी किया जा सकता है। उससे जलाने के काबिल ईंधन भी बनाया जा सकता है। उससे पैलेट्स भी बनाई जा सकती हैं और ख़ास तौर पर चिप बोर्ड बनाने वालों के लिए एक छोटे साइज़ की मशीन जो स्मॉल इंडस्ट्री वाले भी इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी फ़ोन उठाएं और स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर रब्ता करें और इस मशीन को पाकिस्तान के किसी भी कोने में हमसे मंगवा लें।